الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك من قبل وبما أنزل من قبلك وبما بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزل القرآن على سبعة أحرف اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے دو عظیم سرمایے بھیجے ہیں، ایک کا نام قرآن کریم ہے اور دوسرے سرچشمے ہدایت کا نام اسوہ رسول ہے، جو سنت اور حدیث کے نام سے یاد کیے جاتے ہیں. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم کفر سے ہمیشہ بچ کے رہو گے، جبکہ تمہارے ہاں وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُ، جب تک یہ قرآن مجید پڑھا جاتا ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور حیات، سیرت اور صورت، سنت اور حدیث موجود ہو. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ انسان اور بشر ہیں، ایک موعود زندگی مکمل کر کے دنیا سے تشریف لے گئے. البتہ آپ کی زندگی قرآن کریم کی تفسیر ہے، قرآن کریم کا محل ہے، اس میں قرآن نازل ہوا ہے اور قرآن کریم کے لیے اللہ نے کہا ہے کہ اس کا نازل کرنے والا بھی میں ہوں اور اس کی حفاظت کرنے والا بھی میں ہوں. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اگر کوئی شخص مکمل تعلق اور عقیدت سنت سے رکھے تو قرآن اول اور پہلے درجے میں عقیدے اور عمل کی بنیاد بنے گا، کیونکہ پیغمبر پر قرآن نازل ہوا اور آپ کی زندگی جاری و ساری ہوگی. اور اگر کوئی شخص قرآن سے بکمال تعلق رکھے تو سنت نبوی خود بخود اس کی زندگی میں تفسیر، تشریح، توضیح کی طرح سما جائے گی. جس طرح جسم میں روح ہے اور روح کے لیے جسم ضروری ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ دنیا کے اندر جسم اصل ہے، روح تابع ہے، نظر نہیں آتی. آخرت کے اندر روح اصل ہو جائے گی، جسم تابع ہو جائے. تو آنن فانن، قبر میں، آسمان میں، برزخ میں، مثال میں وجود سرایت کر جائے گا. آخرت کا نظام دنیا کے بعض چیزوں کا بالکل برعکس ہے. جیسے دنیا میں ایک چیز کا وجود حسی ہوتا ہے، یہ روٹی ہے، یہ سالن ہے، یہ بکرا ہے، یہ درہم ہے، یہ دینار ہے، سونا چاندی، آخرت میں ان کی شکلیں بدل جائے گی. اس کو اول تو کہا اجر ثواب، فلہم اجر غیر مملون، ثواب من عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے ہاں سے اس کا بہترین بدلہ ملے گا. بدلے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک شخص کو اپنی محبت پیش کی،
वो फिर अपने अंदाज से पेश आएगा। आपने उसको हाथ से पकड़ा और आपने सीढ़ियों से उतारा, गाड़ी में बिठाया, उसने देखा, उसको आराम मिल गया, खुशी हो गई। अब उसका जितना रफ्तार है और तवानाई है और कुव्वत बशरियत है और फिक्र है, उसके मुताबिक वो आपको मालामाल करेगा। ये कोई सुलूक का तरीका नहीं है कि वो आपको कहे कि आप भी इस तरह सीढ़ियों से उतरने लगे, मैं आपको हाथ से पकड़ता हूं, इस तरह नहीं होता। बल्कि अल्लाह जल्ल जलालुहु अजर और सवाब नई शान से अता फरमाते हैं। उसकी शक्ल भी तब्दील हो जाती है। मसलन ईमान, जिसको हम कहते हैं इस्लाम, ईमान, अकीदा, ये क्या चीज है? अगर अल्लाह ताला हमको हमारा ईमान दिखा दे तो वो किस रंग में होगा? कुरान करीम से पता चलता है कि उसका रंग नूर का होगा, रोशनी का रंग होगा उसका, एक चमक होगी बिल्कुल। नूर हम यसा बैने दी, क्योंकि ईमान का रंग रोशनी जैसा है। ईमान जब आखिरत में मुतशक्किल और मुतजस्सिद हो जाएगा तो वो नूर की तरह होगा, नूर ही नूर होगा। इसलिए नूर का इतलाक कुरान पर, इस्लाम पर, ईमान पर और इन तमाम हयात पर है जो ईमान के वसाइल है, जराए है, असास है। अमल क्या चीज है? अमल इंसान का मुख्तलिफ होता है। एक जलीलुल कदर सहाबी उस्मान इब्न मज़ऊन रजी अल्लाह ताला हिजरत के बाद सबसे पहले उनका इंतकाल हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहलाया, कफनाया, जनाजा पढ़ा और रात को कब्र में रख रहे थे आप इस तरह आस्तीन ऊपर करके और उसको लेकर के नीचे रख रहे थे, हाथ मुबारक चौधरी के चांद की तरह चमक रहे थे। सहाबा को बड़ा रश्क आया, हर एक समझता था कि इसकी जगह हम मर चुके होते, इस एहतमाम से हमारा जनाजा तदफीन रुखसती हो जाती। तो एक जलीलुल कदर सहाबी ने कहा कि ये तो बख्शा बख्शाया है, आपको वो बात पसंद नहीं आई, आपने कहा इस तरह बातें नहीं करते, ये आखिरत में दाखिल हो गया, हम इसके लिए अच्छी उम्मीद रखते हैं, लेकिन दो टोक फैसले करना, ये तो मैं पैगंबर हूं, मैं भी नहीं सुना था। दो टोक फैसले तो अल्लाह ताला का काम है। तो मेरे सहाबी होकर मेरे सामने इतनी जुरत की बातें करते हैं, जैसे इस जमाने में कोई भी मर जाए वो शहीद होगा, यानी सियासतदान की पार्टी का है। शहीद कौन नहीं है जिसकी सियासी पार्टी नहीं, बस उसे वो शहीद नहीं है। जुरत बेबाकी हद से बढ़ गई है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब ये नहीं था कि हजरत उस्मान इब्न मज़ऊन की मग़फ़िरत में कोई कमी है, बल्कि कहने वाले की जुरत की इस्लाह करने की। और ये पैगंबर का बहुत बड़ा मकाम और रुतबा है कि वो किसी मोड़ पर भी इस्लाह से पीछे नहीं होते। यहां तक कि अगर कोई बात इस्लाह की काबिल है और नबी खामोश रहे तो उलमा कहते हैं इस तरह ठीक है, नबी गलत चीज पर कभी खामोश नहीं होते। अब एक शख्स आता है, मैं भी बैठा हूं, एक साथी भी बैठा है, लोग तो इन गरीबों को इतना पता नहीं होता, वो सबसे मुसाफिया करता है। अकल ये है कि मजलिस में जो बड़ा होता है सबसे पहले आदमी उससे हाथ मिलाए, दूसरों से मिलाए तो बेहतर है, वरना जरूरत नहीं। अब सवाल ये है कि इस पर उमूमन खामोश रहा जाता है तो लोगों में तमीज और तहजीब खत्म होती गई।
ये कह देना इनको कि भाई पहले मजलिस का जो जिम्मेदार है उससे हाथ मिलाओ। ये दिल चाहिए इसके लिए, मर्दाना हिम्मत चाहिए। हर पीर और हर मौलवी इस चक्कर में कि लोग खफन हो जाए, लोगों को राजी रखना है भले शरीर टुकड़े टुकड़े हो जाए, वो पांव तले रौंद दी जाए, इसकी कोई परवाह नहीं। बाएं हाथ मिलाए कोई, बाईं तरफ से आए, नंगे सर नमाज पढ़े, पांचे टखनों पे पड़े रहे, पैर एक मशरक में एक मगरिब में, जिस तरह चाहे खड़े रहे, नमाज हो जाती है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी हजरत उस्मान इब्न मज़ऊन के बारे में तो आपने उनको कहा, ला अदरी मा युफ़अलु बी वा अना रसूलुल्लाह, मैं अपने बारे में भी ऐसे दो टोक फैसले नहीं सुनाता हालांकि मैं खुदा का पैगंबर हूं, तुम्हें क्या हक है ऐसी बातें करने। वो सहाबी बड़े मुतफक्कर हो गए, हैरान हो गए, और हजरत की तंबीह से उन्होंने ये समझा कि शायद हजरत उस्मान इब्न मज़ऊन की मौत और खातिमा में कुछ कमी वाकई है। उसी सहाबी ने ख्वाब देखा कि एक चश्मा है और उससे पानी बह रहा है, और कहा जाता है कि ये उस्मान इब्न मज़ऊन का चश्मा है, और एक रिवायत में है कि ख्वाब में आया कि एक रुमाल है और वो जन्नत में फिरता रहता है खूबसूरत, और कहा जाता है कि ये उस्मान इब्न मज़ऊन है, यानी उनका अमल है। आप से जब पूछा गया तो आपने फरमाया, ज़ा का अमलुहु, ये उस्मान इब्न मज़ऊन की नेकियां हैं जो कबूल हुई है। आदमी को इल्मुल हदीस ना हो तो वह हैरान हो जाएगा। मैंने पहले ही कहा कि हजरत ने उसको जो तंबीह की उसका मकसद ये था कि जुरत से बातें ना करो आखिरत की, अल्लाह और दीन के सपुर्द रखो। कोई बड़े से बड़ा गौस कुतुब भी मर जाता है तो इस बात का ठेका नहीं है कि वो जन्नत ही है, हो सकता है रुकावट पेश आ जाए, रुकावटें पेश आती है बड़ी बड़ी। हजरत उस्मान इब्न मज़ऊन का अमल चश्मे की तरह जारी सारी है, यानी इंसान के अमाल दो किस्म के हैं, एक वो जिससे वो खूबसूरत हो जाए, जैसे खूबसूरत अमल है रुमाल है बेहतरीन, और एक वो है कि उससे और लोगों को फायदा पहुंच रहा है चश्मा। चश्मे से हर वो शख्स जो चश्मे पर आता है वो सैराब हो जाता है और वो फैजयाब होता है। दुनिया के अंदर जितने दीन के अमाल है इनकी मुख्तलिफ शक्लें हैं आखिरत के अंदर। हदीस में है जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी किताबुल हौज, सही मुस्लिम किताबुल शफात, तमाम मोतबरात के अंदर ये रिवायत मौजूद है कि आपने फरमाया क़यामत के दिन अल्लाह ताला मुझे एक हौज देगा, हौज उसका नाम होगा कौसर, और उसका जो पानी है वो दूध से ज्यादा सफेद है, और उसके पीने के लिए जो बर्तन रखे गए हैं का अदद नुजूम समा, आसमान में जितने सितारे हैं इनसे ज्यादा है। एक दफा जो उससे पानी पी ले कभी भी उसको प्यास नहीं लगेगी। और आपको दुनिया के अंदर भी उसकी सैर करा दी गई, आपने फरमाया इन्नी अंजुर हौजी अल आन, बुखारी मुस्लिम दोनों, मुझे वो हौज यहां से नजर आ रहा है, हौज कौसर। उसके बाद आपने फरमाया कि मैं हौज कौसर के किनारे पर खड़ा हूंगा, कुछ लोग वहां से गुजरेंगे, उन्होंने नमाजें पढ़ी होगी, रोजे रखे होंगे, वुजू किया होगा, आज़ाए वुजू उनके चमकेंगे, वुजू में जितने आज़ा धुलते हैं ये चमकेंगे क़यामत के दिन, खूबसूरत निशान होंगे इसके, जैसे
जैसे दाग दब्बों वाला खूबसूरत रंगों वाला घोड़ा होता है जिसको कहते हैं पंचकल्या घोड़ा, पंचकल्या घोड़ा कल गुरर मुहज्जली। कुछ लोग फरिश्ते पकड़कर जहन्नम की तरफ ले जा रहे होंगे, मैं उन्हें देख के कहूंगा उसे हाबी उसे हाबी, ये तो मेरी उम्मत के लोग हैं। लआरिफन्नहुम बिसीमा वुजूहिहिम, मैं वुजू के आजा की चमक से उनको अपने उम्मत ही समझ लूंगा। फयुकालु ली, मुझसे कहा जाएगा इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादका, आपको पता नहीं है इन्होंने आपके बाद बिदात निकाली थी। अजान में तब्दीली, एक फिरके ने अंदर कर ली, दूसरे ने बाहर बाहर से कर ली। नमाज में तब्दीली, हुक्म यह है कि मर्द के पांच छह टखनों से ऊपर हो, इसके टखने ढके रहेंगे। हुक्म यह है कि पहले से खड़े हो, सफे बनाओ, ये बैठे रहेंगे। हुक्म यह है कि इकामत का जवाब दो, ये अंगूठे छूमेंगे। तब्दीली कोई एक चीज में तो नहीं है, सर से पांव तक तब्दीली, अजान से नमाज तक और आमाल से अकायद तक सब तब्दील कर लिया है। ला तदरी मा अहदसु बादका, आपको क्या पता है इन्होंने आपके बाद बड़ी बिदात निकाली। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मुझे ये पता चले कि ये बिदती है तो मैं कहूंगा फसुहकन फसुहकन ले असाबिन नार, तबाह बर्बाद हो जाए, ये जहन्नम के मुस्तहिक है। तो बिदती इस ख्याल में कि वो बहुत प्यारे हैं और अल्लाह वालों को मानते हैं और अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत है और नेकों का जो सरदार है और वलियों का जो सिपहसालार है और अंबिया के जो सरताज है वो उनसे इतने नाला हैं कि क़यामत के दिन हर गुनाहगार की आप शफात करेंगे लेकिन बिदती को बददुआएं देंगे। खुदा इनको गर्क कर ले, खुदा इनको जहन्नम में जलाए, खुदा इन्होंने मेरी सुन्नत की शक्ल मसख कर दी, खुदा इन्होंने सुन्नत की जगह दूसरी चीजों की अहमियत पैदा कर ली। बिदतियों की मस्जिदों में जाके देखो कैसे जो है ना एक अल्लाह माफ फरमाए दूसरी चीजों का नक्शा पेश हो रहा है। इल्म गैब शरीफ का बयान हो, उर्स शरीफ का बयान हो, चैलम शरीफ का बयान हो, बस हर निजासत के साथ शरीफ शरीफ लगाओ, शरीफ शरीफ का लफ्ज लगाते जाओ और उसको जो है ना दीन में शामिल करते जाओ। फतावे अफ्रीका खान साहब बरेलवी का लिखा हुआ है, उसमें सफा 114 पर है कि क़यामत तक दीन में नई नई चीजें डालने की हमें पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी है क़यामत तक। और शेख अब्दुल कादर जेलानी अपनी किताब गुनियत तालिबीन सफा 656 पर लिखते हैं कि जो दीन में नई चीज डाले और उसको दीन समझे उस पर जिन और इंस इंसान और हैवान आसमान और जमीन मौजूदीन और आने वाले सब की लानत हो, अल्लाह उसको क़यामत तक न फर्ज कबूल करेगा न नफल कबूल करेगा। ये कहते हैं हम पिरानी पीर के मानने वाले हैं, पिरानी पीर तो इन पर लानत कर चुके हैं और लानत भी ऐसी कि ऐसी कोई कर भी नहीं सकेगा। गुनियत तालिबीन उर्दू में तर्जुमा इनका किया हुआ है और उसमें यह मौजूद है कि शेख फरमाते थे कि बिदत आग है जो आमाल को जलाती है, बिदत नासूर है जो लाइलाज है जब तक तौबा न करे, बिदत मगफरत के लिए रुकावट है उसके सामने सुन्नत आमाल नसीब नहीं होंगे। मैं सिर्फ बताना यह चाहता था कि यह सारा कज़िया पेश आया हौज कौसर के पास। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है, सुन्नत जुमे से पहले 4 रकात, जुमे के बाद 6 रकात, मगरिब के बाद 2 रकात, फजर से पहले 2 रकात, इशा के बाद 2 रकात, सुन्नत। बड़ी सुन्नतें तो ये हुई, छोटी सुन्नतें भी है, तहज्जुद क़यामुल लैल इशराक अवाबीन, जोहर की 4 से पहले 4, जोहर की 2 के बाद 2, असर से पहले 2 या 4, इशा से पहले 2 या 4, इशा की 2 सुन्नतों के बाद 2 या 4, वितरों के बाद सुबह तक कोई नमाज न होना ये सुन्नत है, कोई नफल नमाज न होना ये सुन्नत है। मस्जिद में दाखिल होते वक्त तहियतुल मस्जिद वुजू करके 2 रकात तहियतुल वुजू,
یہ دوسرے درجے کی سنن ہے، زوائد غیر موقت، نفل مستحب کے درجے کے، لیکن ترغیب اور ثواب بہت زیادہ آیا ہے. داڑھی رکھنا سنت کے مطابق سنت، دائیں ہاتھ سے کھانا پینا سنت، بیٹھ کر کھانا پینا سنت، اپنے سامنے سے کھانا پینا سنت، بسم اللہ پڑھ کے شروع کرنا سنت، دائیں ہاتھ سے تسبیحات پڑھنا سنت، بائیں ہاتھ سے تسبیح پڑھی جا رہی ہے، عجیب بات. وہ سمجھتا ہے غریب کی بھی کوئی کام ہے. ایک مجھے کہتا ہے اس لیے کہ دل بائیں طرف ہے. میں نے کہا پھر تو آپ کھانا بھی روٹی یہاں رکھ کے پھر منہ میں ڈالے، گلاس بھی پہلے یہاں رکھ کے پھر منہ پہ رکھے. جب شریعت نے کہا ہے کہ بالیمین فقط، صرف دائیں ہاتھ سے تسبیح گمانی ہے، دائیں ہاتھ کے پورے پڑھنے، بائیں ہاتھ کو کیوں لگا دے؟ شریعت کو عقل سکھانے والے آئے ہیں. ابھی ہمارے یہاں تفسیر میں داخلہ ہوا ہے، طلباء آئے ہیں بہت شوق ذوق سے، تو ہمارے یہاں جو عام نمازی ہے محلے کے، ان کو ان سے زیادہ معلومات ہے. میں دیکھتا ہوں طلباء کو جگہ جگہ سمجھاتے ہیں کہ کیسے پڑھتا ہو، کیسے کر. میں نے کہا کوئی بات نہیں، نیا نیا جب آدمی آ جائے تو اس کو ہر چیز نئی لگتی ہے، آہستہ آہستہ سیدھے ہو جائیں گے. دو تین مجلس سے ہونے دو انشاءاللہ. دہلی میں بڑے قاضیوں کے درمیان ایک مسئلے میں اختلاف ہوا کہ اصل نیکی ہے یا اصل گناہ کا ترک ہے. ایک مثال دیتا ہوں، نیکیاں جب قبول ہو جائے گی تو اس کے درجات بلند ہو جائیں گے یا اس کے بدلے میں گناہ معاف ہو جائے گا؟ دونوں عالم اپنے اپنے دلائل دے رہے تھے. ایک عوام بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا اگر اس طرح کہہ دیا جائے کہ قبولیت ایک عام ہے اور ایک خاص ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی کو قبولیت عامہ عطا فرمائے تو اس قبول ہونے کے بعد نہ گناہ رہے گا نہ کسی نیکی کے درجے میں کمی رہے گی. اور اس کی مثال دے دی کہ آدمی جب کسی کو اپنا محبوب بناتا ہے، اپنا مقرب بناتا ہے، پھر اس کے عیوب ختم ہو جاتے ہیں، تمام محاسن نظر آتے ہیں. عیوب پر نظر تب پڑتی ہے جب کچھ بغض اور عداوت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ جب کسی کو معاف فرماتے ہیں، اس کو نیکیاں عطا فرماتے ہیں، اس کو درجات دیتے ہیں، تمام منازل اس کے آسان کر دیتا ہے. ایک لمبا مسئلہ ہے فقہ کا، اس کی ایک مثال دے دی. لوگ بڑے حیران ہو گئے کہ بڑے قاضی صاحب آئے. پتہ کیا تو معلوم ہوا کہ یہ دارالعلوم دیوبند کے اندر نانبائی ہے، روٹی پکاتا ہے. اس سے کہا بھائی تو دارالعلوم دیوبند کے تندور پہ روٹیاں پکاتا ہے؟ اس نے کہا ایک دن مولانا انور شاہ صاحب سے کچھ کام تھا، اور شاہ صاحب درس دے کے فوراً جانے والے تھے، میں آ کے انتظار میں بیٹھا اور یہ مسئلہ بیان ہو رہا تھا. تو بہت سارے لوگوں کو تعجب ہے کہ یہ کیسا ہو سکتا ہے. تو میں نے جو یہ دیکھا کہ دوسرے مدرسوں سے پڑھے ہوئے علماء احسن العلوم آ کر احسن العلوم کے نمازی ان کو سمجھاتے ہیں. تو یاد آیا کہ واقعی انور شاہ صاحب کا درس جس باورچی نے پورے لیا تھا وہ دہلی کے قاضی کو سمجھا سکتا تھا. سبق دو طریقے سے پڑھایا جاتا ہے. ایک کتاب کا سبق ہے، کتاب میں بہت کچھ آتا ہے، لیکن ایک کتاب سوائے قرآن کے اس میں پورا دین کہیں بھی نہیں. وہ بہت آسان کام ہے، جیسے اسکول کے اندر ٹیچر پڑھاتا ہے، کالج کے اندر لیکچرار پروفیسر پڑھاتے ہیں، وہ ایک مضمون ہوتا ہے مقالہ، بس اس کو کان سے پکڑ کے دوسری طرف نکال لیتے ہیں، ان کو اس سے کوئی تعلق نہیں کہ کوئی سمجھا یا نہیں سمجھا. دوسرا سبق اس طرح ہے کہ وہ سبق علم کا ہے، تربیت کا ہے، وہ بہت مشکل سبق ہے. انبیاء علیہ السلام قرآن کریم کی روشنی میں پوری امت کی تربیت کرتے تھے اور اخلاقیات سکھاتے تھے. اس لیے جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے منہ سے حضرت عثمان بن مظعون کے لیے جرأت کا جملہ نکلا تو آپ نے ٹوک دیا اور فرمایا اس طرح نہیں کہتے ہیں، یہ منصب مخلوق کا نہیں ہے،
देखो मैं पैगंबर होके कितना मोहतात हूं, अल्लाह ताला के फजल और एहसान से आज भी दुनिया में ऐसे दर्स हैं कि जिनमें फवायद ज्यादा है। जाहिर है एक शख्स औज़ुबिल्लाह और बिस्मिल्लाह और फातिहा एक दिन में पढ़ाता है और एक शख्स उसको 14 दिन में पढ़ाता है, तो 14 दिन में तमाम उलूम जो फातिहा से मुतालिक है वो सब आ जाएंगे। एक शख्स ने कुरान की आयत पढ़ी और उसने कहा अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़का, नमाज कायम करो और ज़कात दो। आयत का तर्जुमा है, बात खत्म हो गई। ये एक सेकंड भी इस पर सर्फ नहीं हुआ है। दूसरा आदमी जब ये आयत पढ़ता है तो फिर वो कहता है कि नमाज एक मखसूस इबादत है। नमाज की तीन बड़ी किस्में हैं। नमाज फर्ज सिर्फ 5 है। नमाज जिन और इंस पर फर्ज है। नमाज की फर्जियत का ताल्लुक बुलूग अकल और इस्लाम से है। 5 नमाजें हैं और 5 औकात है। फजर का वक्त सुबह सादिक से शुरू होता है और सूरज निकलने पर खत्म होता है। जोहर का वक्त सूरज ढलने से शुरू होता है और मिसलेन तक रहता है और उसके बाद असर शुरू होता है और वो मगरिब तक रहता है जब तक सूरज डूबा ना हो, और मगरिब का वक्त सूरज डूबते ही शुरू होता है और जब तक सफेदा बाकी है और रात की स्याही फैली नहीं उस वक्त तक बरकरार रहता है, और जब तक सुबह सादिक दाखिल न हो ईशाई ईशा है। अब इसमें कितनी तफसील हो गई और कितनी जरूरत की बातें पेश आई। ये है वही अकीमुस्सलाह व आतुज़्ज़का। नमाज शुरू होती है अल्लाहु अकबर से और खत्म होती है सलाम पर, लेकिन नमाज के लिए जिस्म की तहारत, कपड़े की तहारत, जगह की तहारत ये फर्ज है। फिर तहारत की किस्में वुजू गुसल, फिर गुसल की किस्में जनाबत का गुसल, हैज और निफास खत्म होने का गुसल, सुन्नत गुसल, फिर गुसल के फराइज, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, पूरे जिस्म से पानी निकालना, पानी बहाना, ये सब अकीमुस्सलाह। ए मुसलमानों नमाज कायम करो। नमाज कायम करने की भी किस्में हैं। कुछ नमाजें वो है जो जमात के साथ पढ़ी जाती है, उनमें मर्द पाबंद है कि वो जमात में नमाज पढ़े। जमात उसको कहते हैं जो मोहल्ले की मस्जिद में हो। दूसरी जगह की जमात उजर की जमात है। मस्जिद किस चीज को कहते हैं, मस्जिद की तारीफ क्या है, मस्जिद के आदाब क्या है। मस्जिद में वक्त दाखिल होते ही अजान दी जाएगी, मुअज्जिन के औसाफ क्या है, अजान के तरीके क्या है, अजान की किस्में कितनी है, अजान वक्त के कितने देर बाद दी जाए, अजान न देने की सूरत में जमात का शरी हुक्म क्या है, ये सब वाकीमुस्सलात की तफसीर हो रही है। किताब सलात तहारत पूरा का पूरा अकीम सलात है और कैसे। तो रमजान शरीफ तक तमाम जुमे सिर्फ नमाज की तफसील में गुजर सकते हैं और फिर भी सैकड़ों मकामात बाकी होंगे। इतनी अहम और मुहिम इबादत है नमाज। और ये जितनी बातें कही गई ये सब नमाज से मुतालिक या कुरान में है या सुन्नत में है। इसको आसान करने के लिए कुरान और सुन्नत के माहिरीन फुकहा और मुश्तहिदीन ने फिकह के अंदर जमा फरमाई है। फिकह के अंदर एक लफ्ज भी कम ज्यादा नहीं है। फिकह असल में कुरान और सुन्नत की तर्जुमानी है। जिस तरह एक शख्स उठा और मुझसे पूछने लगा और आपने उसको कहा बाजू से आपने पकड़ा के बैठ जाओ, इस वक्त मौलाना साहब तकरीर कर रहे हैं, सब लोगों की तरफ खिताब है, ये आपके पूछने का वक्त नहीं है। और फिर आपने उस पर मेहनत की, उसे समझाया कि अभी नमाज खत्म हो जाएगी, फिर सवाल जवाब होंगे, आप अपना सवाल पर्ची पे लिख के भेज दें, जवाब आ जाएगा। अगर सवाल ऐसा है कि इस तरह नहीं करना चाहते तो दूसरे वक्त में वक्त ले लें। ये आपने अपने मौलाना के अदब की तर्जुमानी की।
احترام کی ترجمانی کر دی، اس لیے کہ آپ میں اور اس میں فرق تھا. آپ مقرب ہیں، آداب سے شناور ہے، وہ ذرا دیر سے آیا ہے اور اس پر محنت باقی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین بہت زیادہ ادب کرتے تھے. توبہ، آسمان و زمین نے ایسے باادب نہیں دیکھے ہوں گے جیسے صحابہ تھے. یہاں تک کہ بخاری شریف میں ہے، وہ کہتے تھے ہم چاہتے تھے کہ باہر سے کوئی آئے، عربی آئے، جنگل دیات والا، وہ تو وہاں سے کھڑا ہو جاتا تھا، کہتا تھا یا محمد انی سائلک فی مسئلۃ و شد علیک، اے حضرت میں آپ سے ایک بات پوچھوں گا اور بڑی سخت بات پوچھنے والا ہوں. پہلے سے للکارنا شروع کر دیا. حضرت نے فرمایا جو تم چاہو پوچھو. پھر بڑے بہترین طریقے سے پوچھنے لگا، لیکن پوچھنا بہت بڑا علم ہے، پوچھنے کا بھی ایک انداز ہوتا ہے. ایک شخص ایسا سوال شروع کر لے گا کہ آدمی وہیں کا وہیں جم جائے گا. ایک شخص ایسا سوال کرے گا کہ آپ چلتے چلے جائیں. آپ سمجھ گئے کہ اس کو سمجھانے میں بڑی دیر لگے گی، یہ وقت اس کے لیے نہیں ہے. اس لیے رب العزت نے خود قرآن کریم میں وہ بہترین جماعت جو ایمان، عمل اور ادب کے لیے نمونہ بن گئی تھی، صحابہ کرام ان کو کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم تسؤکم، اے ایمان والو ایسی چیزیں نہیں پوچھو کہ جب بتا دی جائیں تو پھر پریشان ہو گے، روتے رہو. بخاری شریف میں ہے بعض لوگ ایسے سوالات کرتے کہ ان کی وجہ سے وحی میں سختی آ جاتی ہے، اس سختی کے وہ گناہگار قیامت تک مجرم رہے. کیوں ایسا سوال کرتے تھے آپ؟ سوال پہلے نرم کر لو، اس میں لب کشائی اور اس میں لب سوزی لب دوزی ساری نعمتیں اس میں پیدا کرنے کی کوشش کرو. دیکھو ایک ٹرک آیا بلاکوں کا، سیمنٹ کا، گیٹ کے باہر کھڑا ہو گیا، نماز ختم ہو گئی، مزدور آئے، طلبہ آئے، انہوں نے اس کو شروع کر دیا، آرام سے جس جگہ ادارہ چاہتا تھا وہاں پہنچا دیا. ٹھیک ہے، نظام دنیا کا ایسا ہوتا ہے. ایک ٹرک ایسا آیا کہ نماز کے دوران اندر داخل ہوا. اب دیکھو آداب کے خلاف ورزی ہے، تمام نمازی پریشان ہو گئے، بھائی یہ ٹرک آنے کا ٹائم ہے. ایک ٹرک ایسا آیا کہ اس نے انتظار نہیں کرنا ہے، ابھی جانا ہے، گیٹ توڑ دیا، دیواریں میں اکھڑ دی. تو نظام کے اندر خوش اسلوبی، حسن ادب یہ زینت ہے اور ضرورت بھی ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. اللہ جل جلالہ نے جو دین بھیجا ہے اس میں تمام حسن ہے، سہولتیں ہیں، کسی جگہ کجی نہیں ہے. ما جعل علیکم فی الدین من حرج، اس دین میں ہم نے تنگی کا کوئی کونا نہیں چھوڑا، کوئی گنجائش نہیں رکھی ہے. ملت ابیکم ابراہیم، بڑا مستند دین ہے، ابراہیم علیہ السلام سے رجسٹرڈ، ہر اعتبار سے معید، محکم، منصور دین چلا ہے. مسائل کے جاننے کے لیے قربانی دینا یہ ایمان کا مقتضا ہے. اور ایمان کا میں نے بتایا جب یہ متشکل ہو جائے گا تو نور ہی نور ہوگا، نور ہی نور. اس لیے ایک مومن خود تو خبر نہیں ہے، لیکن جب اس کو مسئلے کا پتہ چلتا ہے تو خوش ہوتا ہے، بہت زیادہ خوش بہت ہوتا ہے. حدیث شریف میں ہے دین کا مسئلہ عقل کی بات مسلمان کی گمشدگی ہے، جہاں اس کو مل گئی ہے وہ اس کے لینے کا حقدار ہے، فوراً لے. الکلمۃ الحکمہ ضالۃ المومن اینما وجدہا فہو احق باخذہا، مرد باید کے گیرد اندر گوش ور بنشست پند بر دیوار. اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ میری زندگی میں روح کی طرح، جس طرح زندگی میں روح کی ضرورت ہے، اس سے زیادہ ضرورت قرآن کریم اور سنت نبوی کی ہے. کیونکہ جسم سے جب روح نکل جائے گی
तो फिर भी अहकाम बाकी है, जनाजा होगा, कब्र में सवाल जवाब होने वाले हैं, बहुत सारे अवाकिब शुरू हो जाएंगे। और कुरान और सुन्नत और उसकी रोशनी वो दोनों जहानों में जरूरी है। दुनिया के अंदर कुरान और सुन्नत का रंग हिदायत की शक्ल में है। हिदायत दीन के तरीके सलीके को कहते हैं, जलालत दीन के तरीके और सलीके से हटने को कहते हैं। उलाइकल्लज़ी नश्तरवु दलालत बिलहुदा, जिन लोगों ने ईमान नहीं लाया, कुफर पर डटे रहे, इखलास पैदा नहीं किया, मुनाफकत पर डटे रहे, अच्छे आमाल नहीं किए, गुनाह करते रहे, उनके लिए अल्लाह ने कहा उलाइकल्लज़ी नश्तरवु दलालत बिलहुदा, इन लोगों को हिदायत मिल रही थी, उसे पीछे धकेला और उसकी जगह गुमराही ले ली। इसकी क्या मिसाल है? इसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक मुतायन रास्ता है, सड़क है, साफ सुथरी गली है, वहां से आना जाना ये एक तरीका है। दूसरा, एक शख्स लोगों की जमीनों से, गैर आबाद जगह से चलने की कोशिश करते हैं, आप गाड़ी वाले को कहें वो सर पकड़ लेगा, नहीं जाना है मैं। क्यों? गाड़ी वाला रास्ते के एहतराम से वाकिफ है। गाड़ी साफ इनकार कर लेती है कि यहां से मैंने नहीं जाना, जा ही नहीं सकती। हिदायत के माने हैं ऐसा तरीका सलीका जिससे चलना शरीयत के मुताबिक हो, और जलालत के माने हैं, जल के माने असल में आते हैं धल्ला, गुम हो जाना। आपने देखा होगा कोई मुर्गा अपने घर से गुम हो जाते हैं, दीवारों पे चढ़ता है, उधर उतरता है, चिल्लाता है। कोई बच्चा घर से भटक जाता है, कभी एक गली में रोता है, कभी दूसरी गली में रोता है, उसके आंसू और गम का कोई हिसाब नहीं होता। तो जो आखिरत से भटक जाए और दीन का रास्ता छोड़ दे, उसका क्या हाल हो? उलाइकल्लज़ी नश्तरवु दलालत बिलहुदा, ये गुमराह और ये बेदीन, इनकी मजम्मत इसलिए है कि इनको इख्तियार दिया गया था, ये तरीका सलीका दीन का लेकर चल सकते थे, इन्होंने उसको पीछे हटाया, शिर्क और बिदत में लग गए, बेदीनी में लग गए। फमा रब हक तजारत हम, इनकी ये सौदाबाजी भी चलेगी नहीं। उमा कानू मोहतदीन, क्योंकि ये हिदायत से महरूम हो गए, जो पूंजी मिलने वाली थी उससे रह गए। तफसील के साथ अकायद, तफसील के साथ मसाइल, बड़े बस के साथ वो काम जो करने के हैं और वो काम जो न करने के हैं। ये हर मोमिन का फर्ज है कि वो इसको समझ ले, कोशिश करे। फरीजे का ताल्लुक इस्तेताअत से है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला इंसानों पर इतना बोझ डालता है जितना वो उठा सके। देहातों में रहने वाले जरूरी मसाइल जो वहां के माहौल से मुताल्लिक होते हैं वो जानते हैं और कोशिश करते हैं। शहर में रहने वाले शहरी आलूदगी से बचने वाले मसाइल, शहरी फितनों और फसादात से बचने वाले मसाइल जानने के पाबंद हैं। वक्त के गुजरने से मगरिबी साजिश ने, मगरिबी प्रापेगंडे ने, कुफर की सियाकारियों ने और कुफर के सरगनों ने बाज नाम नेहाद मुसलमानों को अपना आलयकार बनाया और उनके जरिए इस्लाम और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाते हैं। ऐसी सूरत में मुसलमानों का दीन जानना और समझना पहले से बढ़कर जरूरी है। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे और दरजात बुलंद फरमाए उलमाए दीन का, जिन्होंने जमीन के हर तहबाला नशेब फराज
उतराई और ऊंचाई, घने मकामात और खफीफ जगह, सब जगहों पर मसाजिद और मदारिस का एहतमाम किया है। बाद ऐसी जगहों में जाना हुआ, अल्लाह अकबर, 100 मील का रास्ता 6 घंटे में तय हुआ और एक मकान तक चढ़ने के लिए आधे पहाड़ तक गाड़ी इस्तेमाल हुई और आधे के बाद 1.5 घंटा चलना पड़ा। लेकिन वहां पहुंच करके देख करके मस्जिद भी है, मदरसा भी है, तमाम जरूरी किताबें भी लगी हुई, खुदा है, ख्याल ये था कि यहां कोई परिंदे भी नहीं बैठा हो। दश्त तो दश्त है, दरिया भी न छोड़े हमने, बहर जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। हुकूमतों को चाहिए कि उलमा और उनके मुआविनीन और मुहसिनीन का शुक्र बजा लाए कि उन्होंने हिदायत के मादिन, अखलाकियात के सरचश्मे, ईमान की हिफाजत के किले और दावत इल्लाह की छावनियां किस मुश्किल घाटी को सर करके और किन पेचीदा मकामात को तय करके और किन दुश्वार गुरजार रास्तों से चलकर उन्होंने कायम फरमाए। आसान काम नहीं है। काश के मुसलमानों में जो मगरिब के आलयकार बने हुए हैं वो एक नजर शुक्र से पास की इस पर डाले। एक ऐसा शख्स जिसको पता ना हो उसको समझाना आसान है, लेकिन जो जानता हुआ ना माने, ऐसे जिद्दी और हटदरम का इलाज खुदाई हिदायत तकवीनी या खुदाई कहर और अजाब के अलावा कोई और नहीं। कुरान करीम का दर्स, तफसीर का, तर्जुमे का, अहकाम का, ये असलुल असल और बुनियादी सरचश्मा है। जरूरत है कि हर मस्जिद में और हर मदरसे में दीनी तलबा के अलावा आवाम के सतह पर भी एक इंतजाम हो जिसमें आवाम नमाज के बहाने आए या जब उनकी छुट्टी और फारिग वक्त हो तो अपने दीन का बिसात, अपने दीन का सरमाया, अपने दीन के मनाजिल और कदर और उसके मुताल्लिकात समझ न चाहे तो समझ सके। दीन तो जैसे मैंने अर्ज किया तफसीलन भी है और इजमालन भी है। इतना कहना भी काफी है कि अल्लाह ने 5 नमाजें फर्ज फरमाई है, और इस कहने की भी जरूरत है कि फर्ज बहुत जरूरी है, फर्ज फर्ज से ज्यादा अहम है, जब तक अदा नहीं करोगे जिम्मे पर रहेगी, फराइज के बगैर अगर कोई चला गया खातिमा खतरे में हो। इन हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती ही अक़वम, बेशक ये कुरान करीम ऐसा रास्ता बताता है जो बहुत सीधा रास्ता है, साफ सुथरा है। इन हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती ही अक़वम, सीधा रास्ता, टेढ़े रास्ते पे न चलना, टेढ़े हो जाओगे, मकसद तक पहुंच नहीं सकोगे। और ये बशरुल मोमिनीन, और मुसलमानों को खुशखबरी देता है, अच्छे आमाल पर अच्छा इनाम मिलेगा, मुश्किल जिंदगी गुजरने के बाद सहूलतों वाली, खुशियों वाली जिंदगी नसीब होगी। अल्लज़ीन यामलून सवालिहात, मुसलमान वो हैं, खुशखबरी के लायक वो हैं कि जो आमाल करते हैं दीन के मुआफिक। अल अमल सवालिह, तफसीर बेजावी में है, मा सवगहु शरो, जिसकी शरीयत में इजाजत हो, गुंजाइश। बिदती कहेंगे हम मोहब्बत में अंगूठे चूमते हैं, खड़े होकर सलाम पढ़ते हैं, गला फाड़ फाड़ कर खुशावाजियां करते हैं और मजारात पर जाके झाड़ू रगड़ते हैं, चादरें चढ़ाते हैं, कब्र वालों को आवाज लगाते हैं, ये सब हमारी मोहब्बत व अकीदत है। लेकिन लम्य सब्य हो शर, शरीयत ने इजाजत नहीं दी है,
بلکہ ایسے اعمال کرنے والوں پر لعنت دے گی. بخاری شریف جلد اول صفحہ 60, 61, 62, 63. آپ کی خدمت میں امہات المومنین میں سے حفصہ اور ام حبیبہ نے بیان کیا کہ ہم جب حبشہ گئے تھے وہاں پر معبدوں کے اندر تصویریں لگی ہوئی تھی, مورتیاں بنی تھی. یہ کیا چیزیں تھیں؟ کوئی کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی تصویریں, کوئی کہتے ہیں مائی مریم ہے, کوئی کہتے ہیں یہ عزیر اور جبریل ہے. آپ کی طبیعت مبارک بیماری مسلسل کی وجہ سے نڈال تھی, لیکن یہ سن کر کے آپ نے سر سے چادر اٹھائی اور اٹھ بیٹھے. آپ نے فرمایا اولئک الذین اذا مات فیہم رجل صالح, ان لوگوں کے ہاں جب نیک آدمی مر جاتا تھا بنو علی قبرہ مسجدا, اس کی قبر پر مسجدیں بنا لیتے تھے. اولئک شرار الخلق عند اللہ, یہ کائنات کے اندر بدترین لوگ, خدا اور رسول کے ہاں ناپسندیدہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ حرکتیں کی. لم یصوروا الشر, شریعت ان چیزوں کو برداشت نہیں کرتی, شریعت ان چیزوں کا سر قلم کرتی ہے. آپ نے علی المرتضیٰ کو کہا کہ میں آپ کو ایسے کام کے لیے بھیجتا ہوں جس کے لیے خدا نے مجھے رسول بنا کے بھیجا ہے. اللہ تتر قبرا مشرفا الا سویتا, اونچی قبر کو زمین سے ملا لو. ولا تمثالا الا محوتا, اور نہ مورتی چھوڑنا مگر اس کو مٹانا, ختم کرنا. عجیب بات ہے کہ قبر کو پہلے ذکر کیا اور مورتی کو بعد میں ذکر کیا. طالبان دور میں میں نے ان کے گورنر کو کہا تھا کہ آپ نے گوتم بدھ کا مجسمہ تو توڑا ہے لیکن مزارے کے اندر علی کی بناوٹی قبر ہے, حرم کے طرف پر بنی ہوئی, اس کی اصلاح ضروری تھی. تم کیا دیوبندیوں کے مدرسے سے پڑھ کے گئے؟ پورا کام کرنا آسان نہیں ہے. ان غریبوں کو مشکلات تھی, وہ پریشان تھے, بہت پریشان تھے. وہ مجلس عمل کی حکومت ہے صبح سرحد میں, اور سرحد میں ایسی درگاہیں میں نے دیکھی کہ وہ ایسی صاف تھی جیسے احسن لولو, اس طرح صاف. اب وہاں ہری ٹوپیوں والے ہرے بندر, ہرے کپڑے پہن کے بندر ناچ رہے ہیں. ہم مجلس عمل کے وزیر صاحب وہاں پر, وہ تو کیا وزیر ہے, اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. میں نے کہا خدا کی قسم تمہاری جگہ بگٹیوں کی وزارت ہوتی دارالعلوم حقانیہ میں بھی صلاۃ وسلام پڑھوا کے رکھ دیتے. وہ اپنی بدعت کے ساتھ پورا نظام چلاتے ہیں اور تم دین کے ساتھ رواداریاں برتتے ہو, اس لیے دن بدن بجائے فائدے کے نقصانات اٹھا رہے. استغفر اللہ. حدیث شریف میں ہے ایسا وقت آئے گا کہ جو دین کی بات کرے گا وہ عجیب نگاہوں سے دیکھی جائے گی, اور جو بے دینی پھیلائے گا اس کو دین سمجھا جائے گا. تو اب جب کوئی یہ کہے کہ مدارس کی اصلاح, مساجد کی اصلاح, اس سے بدعت و شرک نکالنا, قبروں کی اصلاح, یہ ضروری ہے, یار یہ تو بہت سخت مولوی ہے, اس کا تو کام یہی ہے, اور کوئی کام ہے ہی. آپ کا کام کیا ہے؟ خالی تنخواہ لے کے اپنے گھر جانا؟ لوگوں سے ووٹ کس نظریے سے وصول کیا تھا؟ پورے دین کے لیے, آدھے دین کے لیے نہیں. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب. اللہ ایسے لوگوں کی گرفت کرتے ہیں جو کچھ کام کرتے ہیں کچھ نہیں کرتے, فرماتے ہیں پورا کام کرو. اور میں ایک مثال دیتا ہوں, دنیا کے اندر ایمان کا مرکز سینٹرل وہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ ہے. اگر کوئی اس میں شک کرے وہ مسلمان نہیں ہے. اسلام, ایمان, قرآن, سنت وہاں آئے ہیں, وہیں سے دنیا میں پھیلے الحمدللہ. وہاں درگاہیں کہاں ہیں؟ یہ ہری ٹوپی والے اور ہری جانگے والے وہاں ذرا لے جاؤ کہ وہ اس کو جدے سے آگے جیل میں بند کرتے ہیں نہیں. یہ بندر نما قبروں کے پجاری,
और एक कब्र दुनिया में ऐसी है जो तमाम कुबूर की सरदार है, और हमारा ईमान है कि उस पर हम वक्त अर्श से रहमतें बरसती है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा मुबारक है। आले सुन्नत वल जमात हमारे मोतबरीन ने लिखा है, चारों मजाहिब की इबारत मौजूद है कि कब्र के अंदर जमीन के जिस हिस्से को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म टच करता है वो सातों आसमान और जमीन यहां तक के काबे और अर्श से अफजल मकाम है वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें कोई शक ही नहीं है, मगर वहां हाथ ऐसा बांध के देखो और नीचे कर देंगे शेर का, वल्लाह शेर हाथ उठा के देखा यार शेर। तो एक विदेशी मुझे कहते करे क्या, मैंने कहा आप हाथ पीछे बांध दे, आप मुजरे में अपने पाकिस्तान में कब्रों के नाम पर खुदा की तौहीद नबी की सुन्नत में, मैंने कहा पीछे बांध दे आप पीछे बांध दे, उसको इस तरह खड़े होना आता नहीं, वो तो आदि है, कुछ न कुछ करना है इन्होंने। तो वो कहता है मेरे दिल में तो बड़ी आरमाने थी, बड़ी उमंगे थी, और ये मुझे छोड़ता नहीं है। मैंने कहा जब घर चले जाए वहां पर सिजदे कर लो, तुम तो लियाकत आबाद में शबी बनाते हो, कहते ये रोजे रसूल है, ये काबा है, फिर तवाफ शुरू हो जाता है, शर्म हया कहां है। ये हमारे रसूल जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत का मोजज़ा है कि जिस मकाम पर आप मदफून हैं वो मकाम अल्लाह ने तौहीद सुन्नत का मरकज बनाया है। हमारे दोस्तों को सहूलत है, वो एक करारदाद बिल इस तरह पास कर ले कि सूबह सरहद के कम से कम तमाम दरगाहों से बिदतियों को उठाए, मार भगाए, मार भगाए। हुक्म ये कि मेरी सख्ती जमाए खर्च नहीं है, बुखारी शरीफ में नहीं है कि जब आपको पता चला कि यमन के अंदर एक दरगाह बनी है और काबे की तरह उसकी ताजीम हो रही है, अलकाबतुल यमानिया और अलकाबतुल शामिया, अल्लाहु अकबर। तो आपने सहाबा से कहा अय्युकुम युरीहुनी मिनजिल खलसा, इस दरगाह से कौन मेरी जान छुड़ाएगा। ए दरगाहों के होते हुए दीन चलता है, दरगाहों के होते हुए तो बिदती पैदा होंगे, दिन ब दिन शिर्क और बिदत फैलेगी। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह बिजली वो खड़े हो गए, उसने कहा मैं जाता हूं लेकिन मैं कमजोर इतना हूं कि ऊंट पर बैठ नहीं सकता। अल्लाह अकबर, हिम्मत ईमान की देखो, कमजोरी जिस्मानी देखो। ये लोग कहते हैं हम बहुत कमजोर हैं, हमारे साथ बिदती भी शरीक है, नाराज हो जाएंगे, इनको राजी करते रहो, यहां तक कि घर पहुंच जाओगे। हजरत ने उसके सीने पर हाथ रखा और आपने दम फरमा दिया, अल्लाहु मजबूत हो वह दे कलबा, खुदा इसका दिल मजबूत फरमा, इसको जमा के रख। वो कहते हैं जब हजरत ने हाथ उठाया तो मैं ऐसा शाह सवार बना कि अब पूछो नहीं, मैं फिजा में घोड़ा दौड़ा सकता हूं। वो खौफ खत्म हो गया जो कभी आता था कि घोड़े पर बैठकर जब वो दौड़ेगा तो मैं नीचे गिर जाऊंगा। आपने दाया हाथ मुबारक उसके सीने पर रखा, अल्लाह मजबूत हो वह दे कलबा, खुदा इसको मजबूत कर दे, इसके दिल को रोशन फरमा दे, दुआ दे के दा। ये मौजूदा दुनिया खत्म हो जाएगी, इस दुआ की तफसीर पूरी नहीं होगी। उसने 50 तीरंदाज ले लिए बनू अहमस कबीले के, सिर्फ 50, और सीधा गए और वहां जो दरगाह बनी थी उसको गिराया और जो जगह थी वहां आग लगाई और जो वहां मौजूद थे उनको कत्ल कर दिए। उनको कहा गया कि कुछ मुजाविर बाजार गए हैं लोगों से न्याज लेने के लिए, न्याज शरीफ। तो साहबा ने नहीं कहा खैर है बाजारों में तो हर तरह लोग होते हैं, साहबा बाजार गए, एक जगह वो बैठा हुआ था तीर हाथ में थे लोगों की किस्मत बताने के लिए, आपकी किस्मत ऐसी और आपकी किस्मत झूठ, 100% झूठ। इसने कहा, किसी ने उनको कहा वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मबूस हुए थे मक्का में और मदीना आए, उनके आदमी पहुंचे हैं और वो दरगाहों को गिरा रहे हैं
और तेरे पीछे आया। उसने कहा मुझे कोई क्या कह सकता है, हम तो बाबाओं के मानने वाले हैं, बाबा सब कुछ कर देंगे। इतने में साहबा पहुंचे, साहबा ने कहा पढ़ते हो कल में शहादत या नहीं? उन्होंने कहा पढ़ना है। जोर आ गया, कहा पढ़ना है कल में शहादत। बिदतियों की तरह नहीं होता था कि कल में भी पढ़ो शेख भी करते रहो। वहां जब एक तरफा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लेता था, फिर उस जैसे पुख्ता मोमिन नहीं होता था। ऐसा सिदक का दौर दौरा था। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह जब तशरीफ लाए सहाबा समेत, हजरत को इत्तला दी तो बुखारी शरीफ में है, आपने हाथ उठाए दा लहू वले अहमसा हम समर्रा, पांच दफा आपने दुआ फरमाई या अल्लाह इस कबीले को हमेशा ईमान व हिदायत अता फरमा, पांच मरतबा खुशी और मसर्रत की वजह से। अहादीस के खजाने में किसी फर्द को एक दफा एक वक्त में आपने पांच दफा दुआ फरमाई, इस सहाबी की खसूसियत है, क्योंकि कारनामा बहुत बड़ा अंजाम दिया है। बड़ी बड़ी हुकूमतें और सल्तनतें ये काम नहीं कर सकती। अल्लाह ताला ने मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी के मुत्तबीन हुकूमत सऊदीया को ये खसूसियत काबे और रोजे मुबारका की हुरमत के लिए अता फरमाई कि उन्होंने इसमें कोई खौफ कोई लो मतलाइम का लिहाज नहीं किया, अल्लाह की किताब और सुन्नत को जारी फरमाई। अल्लाह ताला के फजल व एहसान से पूरे दीन के जानने के लिए अल्लाह ने कुरान नाजिल किया है, कुरान के दर्स जारी और सारी है। सारा साल तो मदरसा चलते ही है, सारे मदरसे, कल से दौरे तफसीर का इफ्तिताह हुआ है, 18 साल से ये अमल जारी है जो 23 रमजान को जाके 44-45 दिन में इंशाअल्लाह मुकम्मल होगा। जिन लोगों को अकायद आमाल मसाइल मजबूत तरीके से समझने हैं वो खुद आए, अहले खाना को भेजे, मुकम्मल खवातीन का अलायदा निजाम है, वहां पर्दा हिजाब सब कुछ मौजूद है। छुट्टियों के अवकात में खाली फुर्सतों में खुद आए, दोस्तों को भेजे, मुसलमानों के अकायद व आमाल की इस्लाह की कोशिश करे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है अगर एक आदमी को भी अल्लाह ने आपकी वजह से दीन की समझ ली, ये दुनिया के बड़े सरमाए से बढ़कर है। रोजाना 8 से लेकर 12-1 बजे तक की नशिस्त होती है, वो लबरेज है और मामूर है, सवाब के हुसूल के लिए ये इत्तला आपको कर दी गई। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह अजमईन। اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اپنے وقت کے جلیل القدر عالم باعمل شیخ وقت جو برسہ برسوں مقتدر اداروں میں ہے फकी मुफ्ती और अखीर में जाम इस्लामी उम्म अल कुरान में बरसा बरसों उसूली फिकह के उस्ताद रहे मौलाना मजहर बखार साहब चंद दिन कबल इंतकाल फरमा गए। दुआ फरमाए अल्लाह हजरत की मगफरत फरमाए और उनके पसमंदगान को सब्र व जलता फरमाए और उनको उलमाए रब्बानियीन रासिखीन के मकामात औला जन्नत फिरदौस में नसीब फरमाए। तमाम बीमारों को अल्लाह सेहत व शिफा दे। हमारे दोस्त तस्लीम भाई के लिए दुआ फरमाएं कि अल्लाह उनकी सेहत कायम फरमाए। और बहुत सारे अहबाब हैं दोस्त हैं परेशान हाल है, अल्लाह सबकी परेशानी दूर फरमाए, दुआएं कबूल फरमाए, मुराद आता फरमाए, दीन और दुनिया की सुरहरुई नसीब फरमाए। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ी मुहम्मद व अली व असहाबी अजमईन। लैलतुल बरात या शब बरात जिसे कहते हैं, शाबानुल मुअज्जम की 15वीं रात। हदीस शरीफ से जो बात साबित है जिसको मुहद्दिसीन और फुकहा हजरात सूफिया और दीन पर अमल करने वालों की ताईद और हिमायत हासिल है वो इस कदर है कि रात की इबादत है और दिन में रोजा मुस्तहब है।
چونکہ روایت میں یوں ہے کہ قوموا لیلہا وصوموا نہارہا، اس لیے یہ ایک دن کا روزہ بھی مستحب ہوگا. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ شب برات کے جملہ فضائل موضوع و مکذوب ہے، یہ ایک طریق سے وہم پیدا ہوا ہے اور زمانہ حال کے بعض نادان محدثین نے اس کو ہوا دی ہے، لیکن یہ درست نہیں ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ فقہ کی کتابوں میں اس رات کی فضیلت مسلمہ ہے، اور اس رات میں بھی کثرت سے استغفار، نوافل، تلاوت، ذکر، تسبیح، یہ بہترین اعمال ہیں. دن میں روزہ رکھنا اور غفلت اور گناہوں کی مجلس سے پرہیز کرنا، یہ روزے کے آداب ہیں. ایک محتاط طریقے سے لوگ عشاء کی نماز یا مغرب سے عشاء تک یا کچھ دیر تک مسجد میں بھی رہے، سکون سے عبادت کر کے دعائیں کر کے چلے جائے، تو یہ بہتر ہے کہ مسجدوں میں ہڑبونگ مچائے، میلے لگائے، جشن کا سا سما بنائے. کیونکہ اصل الاصل جو دین کا ہے وہ یہ کہ یکرہ الاجتماع احیاء اللیالی المتبرک فی المساجد. فقہ حنفی کی پہلی کتاب نور الازائے اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ متبرک راتوں کو مسجدوں میں گزارنا اور جمع ہونا یہ مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے. بہتر اور افضل یہ ہے کہ جتنی دیر تک گھر میں یا مسجد میں ممکن ہو آرام سکون سے عبادت اور دعا میں مشغول رہے. جن مساجد میں ہڑبونگ ہے، جشن ہے، بدعتیوں کا زور ہے، وہاں سے پرہیز کرنا. اور چونکہ اس رات کو وہ قبرستان میں بھی اپنے کھیل تماشے دکھاتے ہیں، اس لیے قبرستان جانے کا جو مقصد تھا، خوف خدا، توجہ آخرت، موت کا دھیان، وہ سب متاثر ہو رہا ہے. اس لیے ان راتوں میں قبرستان نہ جانا، اس سے ایک دن پہلے یا فجر کے بعد جانا یہ بہتر اور سنت کے قریب ہوگا. بچہ پیدا ہوئے کہ سر کے بال کا وزن چاندی کی صورت میں ادا کرے یا روپے بھی خیرات کر سکتے ہیں. چونکہ حدیث شریف میں ہے کہ اس کے سر کے بالوں کو چاندی سے تولا جائے، اس لیے چاندی سے تول کے وہ چاندی خیرات کرنا سنت ہے. تیسرے دن عقیقے کرنے پر کیا ساتویں دن کی نیت کرنا چاہیے؟ نہیں، عقیقہ تو ساتویں دن ہی ہوگا. اگر ساتویں دن نہ ہو سکا تو چودہویں دن، چودہویں دن بھی نہیں ہو سکے اکیسویں دن. پورا دنوں کا حساب کرنا سنت ہے. بچے کے کان میں اذان و تکبیر اگر غلط دی جائے تو کیا دوبارہ نہیں؟ دوبارہ نہیں، بس دے دی گئی ہے. اسی وقت پتہ چلے تو دائیں کان کے سیدھ میں فجر کی اذان الصلاۃ خیر من النوم کے ساتھ، اور بائیں کان کے سیدھ میں تکبیر قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ کے ساتھ. بینک کے پیسوں سے مسجد کے لیے سیمنٹ لے کر دیا، آیا مسجد میں استعمال کرنا جائز ہے؟ بینک کے پیسے مطلقاً حرام نہیں ہے، سود حرام ہے. اور بینک کے پیسے جو عوض بدل ہے، تنخواہ ہے، پیشے کا ہے، وہ حرام نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ مکروہ ہے، اچھی نیت سے درست ہو جائیں گے. ہماری رائے لدھیانوی صاحب اور دوسرے لوگوں کی رائے کے برخلاف ہے، وہ مطلقاً بینکاری کو حرام ناجائز کہتے تھے. ان سے میری بات چیت ہو گئی تھی الحمدللہ، حضرت نے میری بات تسلیم کی تھی کہ مطلقاً حرام کہنا ٹھیک نہیں، لیکن فرمایا کہ ہم بہت دور تک جا چکے ہیں، واپس نہیں ہو سکتے. جو لوگ بہت زیادہ حرام کہتے تھے انہوں نے خود بینک قائم کیے ہیں، اپنے بیٹوں کو اور پوتوں نواسوں کو بٹھایا ہے، بینک کی گاڑیاں اور 1,60,000 اور 1,70,000 کی تنخواہیں دلوا رہے ہیں. اس لیے جو بھی بہت آگے بڑھے گا وہ ایک نہ ایک دن سر کے بل گرے گا. اعتدال کے ساتھ چلے تو بہتر ہوگا. بینک کی ملازمت کو، بینک کی نوکری کو مطلق ناجائز کہنا قواعد دین کے مطابق غلط ہے. اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ مسلمان نمازی بینکوں سے چلے جائیں اور بینک بے دینوں کے حوالے کر لیں، تاکہ وہ بینک کے ذریعے ان کو کچلنے کا سامان بنائے. اے تماشا گائے عالم روئی تو کو جا بہرے تماشا می روی. اگر کیس کے والدین، اچھا کسی کے والدین وفات پائے ہوں تو لڑکی اور لڑکوں میں جائیداد کس طرح تقسیم ہوگی؟ لڑکے کو دوہرا، لڑکی کو ایک کھیرا، اور ماں باپ کو اولاد کے ہوتے ہوئے ماں کو آٹھواں اور باپ کو چوتھا. بہتر یہ ہے کہ یہ تفصیل دارالافتاء سے بھی پتہ کی جائے، کیونکہ اولاد کے ہوتے ہوئے
ماں اگر ایک شخص کے والدین مر گئے اور لڑکے لڑکیاں رہ گئے تو تقسیم بالکل سازج ہے، لڑکے کے لیے دوہرا جیسے 200 اور لڑکی کے لیے ایک کھیرا یعنی 100، ماں باپ تو مری چکے ہیں اس لیے ان کا مسئلہ یہاں نہیں بنے گا. اول سوال میں پوچھا کہ ماں باپ مر گئے، پھر پوچھتے ہیں کہ ان کو کیا ملے گا. مجھے بھی مغالطہ دے دیا. ڈمپر ٹرک کے انشورنس کروانا جائز ہے. درست بات یہ ہے کہ بیمہ نہ چیزوں کا کیا جائے اور نہ زندگی کا کیا جائے، بیمے میں کچھ نہ کچھ آمیزش ناجائز کی ہے، لیکن کاروبار کو بچانے کے لیے، فیکٹری اور گاڑیوں کو بچانے کے لیے استاد گرامی قدر مفتی اعظم پاکستان فقی الامہ مولانا مفتی ولی احسن رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ گاڑیوں کا، کارخانوں کا، زمینوں کا، گھروں کا ضرورتاً بیمہ جائز ہے اور زندگی کا بالکل نہ کیا جائے. قرآن کی روح سے کافر اور مشرق میں کیا فرق ہے؟ جیسے 150 اور 150 کا فرق ہے، وہی فرق ان دونوں میں. ایک مکان 1,00,000 روپے پر رہن لیا ہے اور اس کا کوئی کرایہ ادا نہیں کر رہا ہو، یہ اسلام کی روح سے کیا جائز ہے؟ ایک مکان رہن پر لیا ہے اور اس کا کوئی کرایہ ادا نہیں کر رہا، مکان بطور اعتماد کیا آپ کے پاس پڑا ہے، آپ اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے، جائز ہے. اور اگر فائدہ اٹھائیں گے تو آپ اصل سے اس کو کاٹیں گے، ورنہ سود ہوگا. چھوٹے بچوں کے روزہ کشائی کی شرعی حیثیت بالکل نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہایت بےہودہ اور فضول عمل ہے. ہاں بچے نے پہلے روزہ رکھا، گھر میں کھانا پکا، دوستوں سے کہا کہ آج دعا اس کے استقامت کی کر لے، یہ علیحدہ بات ہے. آپ نے اس خوشی میں مسکینوں غریبوں کو کھانا کھلایا، افطاری بھیج دی، یہ علیحدہ چیز ہے. جشن منانا، پھوپھی آ رہی ہے، خالہ ناچ رہی ہے، یہ تماشا ہو رہا ہے، یہ ڈانسروں کے طریقے ہیں، اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں. حکیم الامت مولانا اشرف علی رحمۃ اللہ علیہ نے اصلاح انقلاب امت میں اور اصلاح الرسوم دونوں میں اس کو بدعت و ناجائز لکھا ہے. انتقال کے بعد مرحومین کا پلنگ یا بیڈ استعمال کرنا چاہیے، کیا مرحومین کا پلنگ اور بیڈ کو ان کے ساتھ دفنانے کا ارادہ ہے؟ شرم و حیا ہونے چاہیے. مرحومین کا پلنگ اور بیڈ استعمال نہیں کرتے، ان کی زمین، ان کے پیسے، وہ تو وہی وہی، ابھی آدھی روح نکلی ہے، باقی ہے کہ یہ لے رہا ہے. یہ سب عورتوں والی بات ہے، عورتوں کی سازش اور پروپیگنڈا ہے. لکھا ہے ولد ضالین ولد ضالین میں کون سا پڑھنا؟ درست بات یہ ہے کہ دعات پڑھنا چاہیے، زوات پڑھنا مشابب الروافض ہے، اور تبدیل حرف مکان حرف ہے. بعض علماء دیوبند بھی زوادی بن چکے ہیں، ان کی اصلاح کی سخت ضرورت ہے. المحیط میں لکھا ہوا ہے کہ اس سے بہت بڑا خطرہ پیدا ہو سکتا ہے. حرمین شریفین میں قراءت قرآن 1400 سال سے متواتر ہے، اور عرب ذات کو جانتے نہیں ہیں. آپ کہہ دیجئے کہ انا مریض، ہم لا یفہمون، اور کیا ایش تقبول، جب تک آپ نہ کہیں کہ انا مریض. فقی الہند اور محدث الہند دارالعلوم دیوبند کے عقائد کے متعین کرنے والے حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی فتاوی رشیدیہ میں لکھتے ہیں، پر دال پڑھنا درست ہے، پر زوان نہ پڑھا جائے. کسی عالم دین سے انتہائی درجے کے عقید محبت ہونا جائز ہے؟ نہیں، آپ عقیدت و محبت انتہائی نہ رکھے، آدھی آدھی رکھے. یہ کیسی شرم و حیا نہیں ہے؟ کیا مطلب ہے آپ عقیدت و محبت رکھیں گے، ان جیسے اعمال کریں گے، ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے، ان کی باتوں پر عمل کریں گے، تو یہ بہترین محبت و عقیدت ہے، یہی سرمایہ ہے. اگر کوئی معتکف سنت اعتکاف میں مسجد کے حدود سے باہر چلا جائے، اس کے علم میں نہ ہو کہ یہ مسجد باہر کی جگہ ہے، تب بھی اعتکاف ٹوٹ گیا ہے. جانے نہ جانے اعتکاف ٹوٹتا ہے، البتہ اعتکاف ٹوٹنے کے بعد جا نہیں سکتا ہے، اخیر تک مسجد میں رہے گا. ایک حصہ ٹوٹنے کے بعد دوسرا حصہ شروع ہو جاتا ہے. احسن المسائل والفضائل میں نے یہ مسئلہ لکھا ہے، وہاں دیکھ لیں. اگر معتکف برتن وغیرہ دھونے کے لیے وضو خانے جائے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اگر یہ امر ضروری ہے، چارہ کار نہیں ہے، کوئی اور خادم نہیں ہے، تو جا سکتا ہے. میری ایک دوست کے ساتھ دو بار کاروبار میں شراکت ہے، میں نے کاروبار میں پیسے لگایا اور خود کاروبار میں شریک نہیں ہے، اس کا منافع کیسا ہے؟ درست ہے، ایک کی طرف سے محنت ہے، ایک کی طرف سے پیسہ ہے. میں نے عشاء کی نماز جماعت کے بغیر پڑھی، بعد میں دوسری جگہ پر عشاء کی نماز با جماعت ہو رہی تھی، میں نے جو نماز پڑھی تھی اس کی قضا عمری کی نیت کر کے جماعت کی نماز میں شریک ہو گیا.
इस तरह मुझे जमात की नमाज का सवाब मिल गया। जो नमाज पढ़ ली थी बाद में उस पर नियत कर ली कि वो कज़ा उम्री में चली जाए, इस तरह कभी होता है? यूं कहो कि पहली नमाज तो हो गई है ईशा की, अब दोबारा आप सवाब के लिए शरीक हुए हैं, या इस दूसरी नमाज में आप कज़ा उम्री की नियत कर सकते हैं। जो एक दफा पढ़ ली गई है वो दोबारा कज़ा उम्री में शामिल नहीं हो सकती। कब्रिस्तान में फातिहा का सही तरीका क्या है? मुर्दे के पैंती की तरफ से, पैरों की तरफ से जाके सर के सीध में खड़े हो जाए और सलाम करके फिर सूरह फातिहा एक मरतबा, सूरह इखलास तीन मरतबा, आखिर में दरूद इब्राहिम पढ़कर मरहूम को बख्शे और दीगर मुर्दों के लिए भी दुआ कर ले। गुस्ल का सही तरीका यह है कि पहले सर पर पानी डाले, फिर दाएं कंधे पर, फिर बाएं कंधे पर, पूरे जिस्म से तीन मरतबा पानी बहाए। जबकि इससे पहले आप इस्तिंजा कर चुके हो, वुजू कर चुके हो, गुस्ल करके एक तरफ हो जाए और पैर धो ले। अगर ऐसा मुमकिन नहीं है तो गुस्ल खाने में पैर धो सकते हैं। अफजल बेहतर यह है कि जगह तब्दील करके, या गुस्ल खाने का पानी जब निकल जाए उसी जगह पर दूसरा पानी पैरों पर डाल ले। 10 साल से तरावी पढ़ा रहा हूं, 3, लेकिन डर बहुत लगता है, अभी से घबराहट शुरू हो गई। बहरहाल ये एक खौफ है तबीयी, सोचने और फिक्र से और बढ़ता है। ये समझना कि मुझे डर लगता है, खौफजदा, ये और खौफ पैदा करेगा। यही दुआ जो हजरत ने जाबिर इब्न अब्दुल्लाह को कही है, दाएं हाथ की हथेली सीने पर रख के और 3 मरतबा अल्लाहुम्म मसबूतनी वहद कल्बी, अल्लाहुम्म मसबूतनी वहद कल्बी, अल्लाहुम्म जालनी हादियम महदिया, खुदाए मेरे दिल में कुव्वत पैदा फरमा, रोशनी बढ़ा, हिम्मत अता फरमा। इस तरह सुबह और शाम 3-3 मरतबा पढ़ा करें, उम्मीद है खौफ जाता रहेगा। अजान मगरिब के बाद 2 मिनट का वक्फा नामुनासिब, गलत, फिके के खिलाफ वर्जी और बनावट जालसाजी है। 1 मिनट और 1.5 मिनट और 2 मिनट, ये मगरिब से पहले 2 रकात की बिदत के लिए गुंजाइश पैदा करने की साजिश है। ये कहना कि रमजान शरीफ में वक्फा होता है तो रमजान शरीफ में तरावी भी होती है, फिर ये लोग ईशा के बाद तरावी भी शुरू कर ले, वो सिर्फ रमजान के लिए है, शाबान में कोई मगरिब में वक्फा नहीं कर सकता। बस लोग हाथ उठाकर दुआ करते हैं फिर सजदे में चले जाते हैं, नाजायज। शब बरात की कोई मखसूस इबादत नहीं है। कोई शख्स ईशा की वितर पढ़ ले, जब रात को उठे वजू करके तहियतुल वजू, तहज्जुद, क़ियामुल्लैल कुछ भी नहीं पढ़ सकता। जो रात को वितर पढ़ चुका है वो रात की इबादत से फारिग हो चुका है। आज के जंग अखबार में सईद ने झींगों को मकरू लिखा और लिखा है कि खाने वालों पर मला बंद है, ये गलत आदमी है और बहुत गलत बात लिखी है। हजरत मौलाना यूसुफ साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह ताला रहमत वासिया बहुत तफसील के साथ इसकी हुरमत लिख चुके हैं, अखीर तक हुरमत पर कायम रहे। फकीहुल हिंद और मुहद्दिसुल हिंद मौलाना रशीद अहमद गंगोई ने फतावा रशीदिया में झींगे को हराम और नाजायज लिखा है, मकरू नहीं लिखा है। इसलिए इससे बाज आ जाए, न खाए, सईद किए गलत फतवे न माने जाए। एक गुमशुदो चीज मिली है कंपनी में, यानी एक अदद घड़ी या पता नहीं क्या शाल, 100 रुपए, कोई बताना नहीं चाहता, मैं उसको दे दूं और मुझे क्या करना चाहिए? बहरहाल जिस किसी को किसी की चीज मिल गई वो एक किस्म के अजाब में गिरफ्तार हो गया है। बहुत खौफ और खतर उस शख्स को है जिसको मिली है, क्योंकि जब तक मालिक न मिले उस वक्त तक इसकी इबादत रुकी रहेगी, काम खा अपने लिए अजाब मोल ले लिया। अब 2 साल या 3 साल तक ऐलानात करते रहे फिर न मिले, 2 आदमियों के सामने फकीर मिस्कीन को खैरात कर ले, और अगर फिर आदमी मिल गया तावान देना पड़ेगा। अगर किसी की वालिद या वालदा में से कोई अपनी दाढ़ी या सर के बाल जदीद फैशन के मुताबिक कटवाए तो ऐसे में औलाद उन्हें समझाने के अलावा क्या कर सकते, बस समझाई और माँ बाप से दंग फसाद न कर रहा। समझा ही सकते हैं आपका नाराज होना, इसको नापसंद करना, यही काफी है। दुआए हिदायत फरमाए। इमाम शाफी का मसलक बरहक है, जी हाँ, उसमें क्या शक है। तुम्हें आज पता चल गया कि इमाम शाफी बरहक है? जो लोग हयातुन नबी के मुनकर उनके पीछे नमाज पढ़ना दुरुस्त है अरे। हयातुन नबी और ममातुन नबी दोनों बरहक है। कुरान करीम से हयात भी साबित है बरजख में और कबर में, और फौत भी साबित है। इसलिए अगर हयातुन नबी वाले हयातुन नबी के अहादीस का इनकार करते हैं फिर तो उनके पीछे नमाज न पढ़ी जाए, और अगर वो हयातुन नबी के आयात और अहादीस मानते हैं
लेकिन उसकी तावील ममात से करते हैं तो उसके पीछे नमाज पढ़ना दुरुस्त और सही है। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिम हाजिर नाजिर नूर समझे वो कतन काफिर दायरे इस्लाम से खारिज और उसके पीछे नमाज न पढ़ी जाए, जो पढ़ी गई है दोबारा पढ़ी जाए। मां नबी मुसरिह हुकुम व मान तुम मुसरखी या पर वक्फ मुतलक है। फतेह काजी खान सफा इतने पर है कि अगर कसदन किसी ने वक्फ किए तो वो काफिर हो जाएगा। ये सब गलत बातें हैं। कोई वक्फ किसी जगह भी कुरान में लाजिम नहीं है। अगर कोई शख्स बेदीन हो और उसकी पकड़ उसके वालिदैन पर होगी, अगर वालिदैन ने तरबियत और तालीम में कमी की है इसलिए बेदीन हुआ है तो वो पकड़े जाएंगे वरना नहीं। क्या वो औलाद अपने वालिदैन को जहन्नम तक ले जाएगी अगर उनकी वजह से ये हुआ है? बाद लोग किसी हादसे से बाल बाल बच जाते तो कहते हैं कि तुम ने कोई नेकी काम आ गए, क्या ये बात सही है? यूं नहीं कहना चाहिए, यूं कहना चाहिए कि अल्लाह का फजल शामिल हाल रहा। अगर कोई नेकी काम आई है तो भी अल्लाह का एहसान था जिसने ऐसे आड़े वक्त में नेकी को मौसर बनाया, ऐसे लोगों को जान सेहत आगा औलाद और माल के बदले में तकड़े सदके करना चाहिए, वरना उसके बाद ऐसा हादसा होता है जिसमें पहले से बढ़कर नुकसान होता है। फलां शख मेरे बारे में कैसी सोच रखता है, क्या इस बात के लिए इस्तखारा करना चाहिए? आप अल्लाह के यहां अच्छे बन जाए, लोगों को रहने दीजिए। आदि आस्तीन या वगैरह सिर्फ की कमीज पहनकर फतावे आलमगीरी में ऐसी कमीज में नमाज पढ़ना जिसकी में कोनिया नजर आ रही हो, मर्द की नमाज मकरूह है, खातून के तो अशद्द मनी ही है, बल्कि अक्सर फुकहा के यहां कलदम है। 27 रजब को शब मेराज की नीयत से रोजा रखा था, आपके बयान सुनने के बाद मैं रोजा तोड़ा। क्या इस तरह 14 शाबान को शब, मैंने तो बताया कि 15 शाबान का रोजा सुन्नत मुस्तहबा है, वो रख लीजिए। अगर कहीं भी नौकरी नहीं मिल रही हो और ऐसे में अगर बैंक में नौकरी मिल जाए तो उसे क्या करना चाहिए? अगर उसका ताल्लुक सूदी खाते से नहीं है और किसी बैंक के कागजात चप रहे हैं और दीगर बहुत सारे खाते उसमें होते हैं वो चल रहे हैं, मस्जिदों के अकाउंट, मदरसों के अकाउंट, हज और उमरे के ड्राफ्ट सब वहीं बनते हैं, ऐसे खातों में वो बरती हुआ है दुरुस्त और सही है, ज्यादा से ज्यादा नापसंदीदा है। जो दोनों हाथों से मुसाफिर वाले हदीस है उसका हवाला जिल्द वगैरह बता दे, गैर मुकल्लिद ने बहुत परेशान किया हुआ है। 926 या 927 सफा है जिल्द सानी में। कराची से उमरे के लिए जो बरास्ते दुबई जा रहा है वो नियत कहां से करे? मुझे दुबई से जाना नहीं हुआ है, हर हवाई जहाज में जो जद्दा जा रहा हो मीकात का ऐलान होता है कि मीकात आ रहा है, जो उम्र की नीयत से जा रहे हैं वो अहराम बांध लें। अगर पता नहीं चलता तो जिस शहर मुल्क से रवाना होते हैं वहीं के एयरपोर्ट से आप अहराम बांध लें। दुआए गंजुलर्श और तुनजीना तो दुरुस्त है, गंजुलर्श का सबूत नहीं मिला है। रिश्ते के बारे में लड़की और लड़का दोनों इस्तखारा निकालेंगे या कोई एक शख्स भी, जिसको तरद्दुद हो वो निकाले और दोनों ही कर ले तो बहुत ही बेहतर है। एक स्कूल में नौकरी करता है, हमारे स्कूल की जानिब से किसी भी काम के लिए अगर कहीं जाना पड़े तो टैक्सी के किराए के हिसाब से पैसे दिए जाते हैं। मालूम यह करना है कि क्या हम बस में सफर करके बाकी पैसे अपने जाती इस्तेमाल में ला सकते हैं, क्योंकि आपने अपनी राहत में कमी करके और पैसे बचाए हैं। कुरान सुन्नत की रोशनी में शादी की क्या हकीकत है? वट्टे सट्टे की शादी जायज है, अलबत्ता दोनों महर अलायदा हो, यानी एक ही घर में अपने बेटे और बेटी की शादी दुरुस्त और सही है। देवबंदी का डॉक्टर जाकिर नायक के बारे में क्या ख्याल है? हम नहीं जानते डॉक्टर जाकिर नायक को, मैं नहीं जानता हूं कि वो कौन है। इस वक्त पूरी दुनिया में आलम इस्लाम पर जो दबाव है उसके बावजूद आपके दीन के लिए जो मेहनत है वो काबिल तहसीन है। अल्लाह आपको आपके मिशन में कामयाब फरमाए और अल्लाह ताला आपकी उम्र दराज फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह पूरे आलम के मुसलमानों को इस मुसीबत से निकाले और पूरे आलम के आलम कुफर को मुसलमानों के सामने अल्लाह शर्मिंदा और नादिम कर ले। अल्लाह, इन्होंने लिखा है कि एक परेशानी है, खुसूसी दुआ की दरख्वास्त है, अल्लाह ताला वो परेशानी अपने फजल एहसान से दूर फरमाए। मैं काफी परेशान हाल हूं, अल्लाह आपकी और तमाम मुसलमानों की परेशानियां दूर फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम अला रसूलिल करीम व नबीयिल अमीन व अला आलिही व असहाबी अजमईन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार।
जिन्होंने अपनी मुश्किलात और परेशानियों के लिए लिखा है, अल्लाह ताला उनकी इमदाद फरमाए, उनकी मुश्किलात हल फरमाए, परेशानियां दूर फरमाए। जो और किसी कर्ब और दर्द का शिकार है, अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाए। जिनकी दुआओं में रुकावट है, अल्लाह उनकी दुआएं कबूल फरमाए। जिनके मेहनत और मशक्क़त दरपे हैं, अल्लाह उनके लिए सहूलतें पैदा फरमाए। मुसलमानों की खुसूसी और उमूमी, दीनी और दुनियावी, इनफरादी और इज्तिमाई, अंदर और बाहर की जिंदगी में अल्लाह इस्लाम को गलबा और इज्जत अता फरमाए और मुसलमानों को अल्लाह इस्लाम अपनाने का सलीका तरीका तौफीक रफीक फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।